How to unlock TTI LED TV key lock. In this video, we show you how to fix TTI TV key lock. Unlock without a remote and factory reset. When a television is locked, it makes matters worse. Locks are placed on televisions for privacy or age-restricted viewers, or TV panel keys lock volume and channel button also locked. TTI TV key lock fixed with service menu. First code is menu 1147. Second code is input 2580. Third code is menu 8896. Fourth code is menu 2008. Fifth code is menu 1195. Sixth code is menu 1149. Seventh code is source 2580. 8 कोड इज मेन्यू 1950। सर्विस मेन्यू तक रसाई हासिल करने के बाद आपके पास इस तरह का सर्विस मेन्यू शो होगा। यहाँ पे शिपिंग INT या फैक्ट्री रीसेट को हाईलाइट करें और रिमोट कंट्रोल से राइट एरो का बटन प्रेस करें तो आपका टीवी रीसेट हो जाएगा। इस तरह से आपके टीवी की फैक्ट्री रीसेट हो जाएगी तो आप डेटा रीसेट हो जाएगा और आपके टीवी के कीज़ भी अनलॉक हो जाएंगे। अगर आपके पास रिमोट कंट्रोल नहीं है तो ये 3 तरीक़ेकार आजमाएं। टीवी ऑन करें और उसके बाद मेन्यू और इनपुट की को प्रेस करें। उसके बाद जो दूसरा तरीक़ाकार टीवी को ऑन करें, सोर्स और पावर का बटन प्रेस करें और तीसरा तरीक़ाकार कोई भी 2 बटन जो हैं उनको प्रेस करते रहें तो टीवी अनलॉक हो जाएगा।